her name? Yankee. Yankee's here. Wow, Yankee's enjoying this weather. Wild Manobili. I think it's waiting to catch the mouse. Wild cat. Wild cat. पेट लग रही है, इनके घर में जा रही है, बट इट डजंट हैव वो जो पेट का तो यहाँ यूजुअली वो पहना होता है ना, दैट कॉलर. शी इज़ नॉट हैविंग कॉलर. आई एम लाइक confused, not confused, but I'm not sure about it, whether it's a pet cat or a wild cat. It looks like a tiger, small tiger. Meow, meow, meow. What if it's going to jump on me? कबूतर riding on a गड्डी. और कबूतर आगे पले हुए कबूतर है, मोटे मोटे कुकड़ियों जैसे मोटे हैं, लगता है जैसे कुकड़ियाँ हैं, बट कबूतर हैं. आई थिंक दे आर पेट कबूतर. सी, इनके पैरों में भी ना वो पड़े हुए हैं, ये इनके पैरों में ना ये पड़े हुए हैं. सो ये पेट कबूतर है. ये देखें, ये घूम रहे हैं, बिल्कुल कुकड़ियों के साइज के कबूतर. टू बिग and beautiful, very beautiful. दाना खा रहा है. फ्रेंड्स के साथ मजे कर रहे हैं. All these pigeons having fun in the outside yard में. जी फाइंडिंग बर्ड्स है. तो ये देखे छोटे छोटे तोते बाहर निकले हैं. अभी ये बच्चे हैं, बेबी से. अभी हाँ जी, ऑस्ट्रेलियन